तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज के इस वीडियो में आपको एक इफेक्टिव साउंड मीम्स की जो साउंड है वो डाउनलोड कैसे करना है बताता हूँ। यहाँ पर आपको पहले गूगल पर जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है साउंड है इफेक्ट मीम्स। यहाँ पर देखो, यहाँ पर लोड होने के बाद यहाँ पर देखो पहले वेबसाइट है मीम्स साउंड बोर्ड। यहाँ से आप जाकर अनलिमिटेड साउंड्स डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखो बहुत ही सारे ट्रेंडिंग साउंड्स हैं जो कि आप एडिटिंग या किसी वीडियो में आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर शेयर का ऑप्शन है, यहाँ पर शेयर करके आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।